हेलो एवरीवन, तो आज मैं एक नई चीज़ की रिव्यू करने जा रही हूँ। तो ये पार्सल मैंने 10 दिन पहले ऑर्डर किया था और फाइनली आज आ चुका है। तो लेट्स सी कि क्या है इसमें। पैकेजिंग काफ़ी अच्छी है। तो ये आप देख सकते हैं कि ये कीबोर्ड है, इसको मैंने 399 में ऑर्डर किया था। काफ़ी अच्छी है। अब हम इसकी भीतर की पैकेजिंग को देखते हैं। वाह, ये तो बहुत ही अच्छी है। आप देख सकते हैं कि कितना क्यूट सा कीबोर्ड आया है। तो चलिए इसको हम अपने लैपटॉप के साथ फिट करते हैं, क्योंकि बहुत दिनों से मेरा लैपटॉप का जो कीबोर्ड है वो काम नहीं कर रहा है। तो ये आप देख सकते हैं कि कितना अच्छे से ये टाइप हो रहा है। मुझे तो बहुत अच्छा लगा ये कीबोर्ड। तो मेरी तरफ से इसे तो रेटिंग